आज बात करेंगे जीडेक्स पी सिरप के बारे में। जीडेक्स पी सिरप मुख्य रूप से बच्चों और वयस्कों में सूखी खांसी, ड्राई कफ, जुखाम, एलर्जी, बहती नाक, छींकने, गले में खराश और हल्के बुखार के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है। यह दवा नाक की जकड़न और एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाती है। इसे हमेशा डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लेना चाहिए।